So today we'll start line blind explanation of the poem that is a ballad, The Tale of Custard the Dragon by Ogden Nash. So ballad is a poem which is a story written in verse. And basically ballad is a story or in poetic form which describes heroic tales. जो बहादुरी के कारनामे का वर्णन करता हो poem के रूप में, but वो story होता है, एक ऐसा poem जो एक कहानी को दर्शाए ballad होता है, इसलिए ये ballad भी है, parody भी है. देखा जाए तो किसका heroic tales का वर्णन इस poem में है? Custard the Dragon का. Belinda lived in a little white house with a little black kitten and a little grey mouse. So यहाँ पे वातावरण जो वहाँ का है, पहले उसका वर्णन है स्टोरी का पोएम के रूप में. A lady named Belinda lived in a little white house. She had some pet animals. They included a little black kitten, a little grey mouse, a little yellow dog. And also a little dragon. और घर में एक वैगन भी लगा हुआ था, चौपहिया गाड़ी, vehicle. ये वातावरण का वर्णन से यह poem शुरू हुआ है. And a Riulio Trullio little pet dragon. So Riulio Trullio को समझना है. वास्तव में ये word है real और true. लेकिन यहाँ पे poetic license का इस्तेमाल कर poet को ये अधिकार है कि वह शब्द को बदल सके rhythm लाने के लिए. इसलिए real को realo और true को trulio का करके उसने इस्तेमाल किया है, poetic license का use किया है. So lady named Belinda lived in a little white house. She had some pet animals. They included a little black kitten, a little grey mouse, a little yellow dog and a little dragon. ये pet का नाम है first stanza में, और Belinda जो मालकिन है उसका नाम का वर्णन है. And she had a little red wagon also that was parked in the courtyard of her house. She had named the little black kitten Ink and a really or truly little pet dragon. और सचमुच में एक छोटा सा पेट ड्रैगन था. लिटिल लगा हुआ है ड्रैगन, क्योंकि छोटा आकार का होता है. ऐसे कोई ड्रैगन नाम का रियल में कोई जानवर नहीं होता है. ये चाइनीज मैथोलॉजी में एक एनिमल का वर्णन है जो फिक्टिशियस है, जिसके मुंह से आग निकलता है, जो ब्रेवरी के प्रतीक है. सो उस पेट के समूह में ड्रैगन भी शामिल था, लेकिन लिटिल एडजेक्टिव लगा हुआ है, उसको कम करके आंकता है शुरू से ही Belinda. नाउ द नेम ऑफ लिटिल ब्लैक किटन वॉज Ink. सो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो सामान्य नामांकन का वर्णन है. सो शी हैड पेट लिटिल ब्लैक किटन whom she had named as Ink. द लिटिल ग्रे माउस शी कॉल्ड हिम Blink. And the little yellow dog was sharp as mustard. और एक little yellow dog भी था that she called mustard that had a sharp color, yellow color like सरसों का seed, like mustard seed. पीला seed देखे हो mustard का, वैसे उसका color था. And but the dragon was a coward and she called him custard. So dragon, though he was brave initially, I would like to point it out. We read in the introduction, real में brave कौन था? Dragon. लेकिन little dragon को everybody thought, including Belinda the owner, as to be coward, कायर हो तुम. सभी मानते थे. The lady had given him the name of custard. Custard is a edible. उसका नाम custard रखी थी वो. ये पहला part में सिर्फ वातावरण का वर्णन है कि एक wagon लगा हुआ था, pet पालती थी Belinda और उसका नामांकन भी किया गया है. Custard the dragon had big sharp teeth and spikes on top of him and scales underneath. So second part में लोग देखते हैं कि वर्णन है physical features का. Custard the dragon had big sharp teeth. लंबे लंबे दांत थे उसके, और तेज धार वाले दांत थे. किसके? Custard के, dragon के. He had spikes on his head and scales on his chest. Spikes means hard, thin, pointed pieces of metal, कीलें. So Custard the dragon का जो features था, उसके तेज दांत थे. And spikes on top of him, उसके शरीर के ऊपर
क्या थे? स्पाइक्स थे, हार्ड थिन पॉइंटेड पीसेस ऑफ मेटल के तरफ प्रोट्रूडिंग करते हुए कीले थी एंड स्केल्स अंडरनीथ, और पपड़ियां थी, स्केल्स मींस थिन प्लेट्स ऑफ हार्ड मटेरियल कवरिंग द स्किन ऑफ सम एनिमल। स्केल्स जो मछली में देखते हैं, सांप के बॉडी पर देखते हैं स्केल्स, चोइयां भी कहते हैं। आपको व्यवहारिक अगर समझना है स्केल्स, तो जो मछली के ऊपर आप देखे होंगे धाड़ी धाड़ी टाइप का चोइयां, उसको स्केल्स कहते हैं। ये पपड़ियां भी कहते हैं हिंदी में इसको। स्केल्स कहाँ था? अंडरनीथ, पेट के तरफ, माउथ लाइक फायर प्लेस, जो मुंह था उसका बिल्कुल फायर प्लेस के तरह था, सोर्स ऑफ फायर था। चिमनी फॉर अ नोज, और नाक जो है वो चिमनी की तरह उससे धुआं निकलता था। एंड रियलियो ट्रिलियो डैगर ऑन हिज टोज, और सचमुच में उसका जो टोज था, पैर की अंगुलियों के जो नाखून थे, वो बिल्कुल शार्प था, लाइक डैगर, खंजर के तरह, पतली सी चाकू के तरह, तेज धार वाले चाकू के तरह। So Custer the dragon had big sharp teeth, he had spikes on his head and scales on his chest. So in this part, description of dragon's physical features have been described here. His mouth was like fireplace. The nose looked like chimney breathing out smoke, and there were really daggers on his toes. His toes, nails were very sharp like daggers, khanjar ki tarah. To dekh rahe hain ki bhayanak appearance aur physical features hai dragon ka, aur ye saaf jaahir shuru mein karta hai lekhak ki kafi khatarnak janwar hota hai. Kaun? Dragon. उसके फिजिकल फीचर्स आप देख सकते हैं, अपने प्रे को छोड़ नहीं सकता है वो, लेकिन दुनिया उसको कॉवर्ड कहते हैं। अच्छे लोग, समझदार लोग, टैलेंटेड लोग को कम आंकते हैं, खासकर उसके प्रतिद्वंदी, क्योंकि वह कम बोलते हैं, शांत रहते हैं, क्योंकि उसका उसका बिलीफ होता है कि हम सही समय पे अपने टैलेंट को दिखाएंगे। देयर इज नो नीड ऑफ स्पीकिंग फ्रॉम हियर एंड देयर एनीथिंग, हर एक शब्दों का मूल्य का मतलब समझते हैं शिक्षित लोग, समझदार लोग, टैलेंटेड लोग। उसके प्रतीक है ड्रैगन। बेलिंडा वॉज एज ब्रेव एज बैरल फुल ऑफ बेयर्स, बैरल फुल ऑफ बेयर्स ये एक फ्रेज है। बैरल मीन्स, बैरल फुल मीन्स फियरलेस, बैरल फुल फ्रेज है, दैट मीन्स फियरलेस, बिना भय का। ऑफ बेयर्स, भालू के तरह खतरनाक थी, ब्रेव थी बेलिंडा। यहाँ पे एक और मीनिंग हो सकता है, भालू की फर का बना हुआ कपड़ा पहनती थी। शी वॉज हैविंग अ स्लॉथ बॉडी, थोड़ी मोटी ताजी थी वो। बेलिंडा वॉज एज ब्रेव एज अ बैरल फुल ऑफ बेयर्स, दैट मीन्स बेलिंडा वॉज फियरलेस लेडी एज सी क्लेम्ड, ऐसा वो दावा करती थी। And ink and blink chased line down the stairs. इस पार्ट में वर्णन है, बखान है उन लोगों के शब्दों का, उन जानवरों के शब्दों का जो झूठा क्लेम करते थे। क्या क्लेम करते थे? बेलिंडा कहती थी, I look like a barrel of bears. I am fearless person. And she claimed herself to be brave, very brave. Ink and Blink would boast. Ink और Blink क्या boast करता था? क्या बोल करके? They could chase away lions down the stairs. अगर lion भी मेरे घर में आ जाए तो हम दबा देंगे उसको, सीढ़ी से दौड़ा देंगे, उतार के भगा देंगे। Mustard पीछे क्यों रहता? Mustard किसके लिए है? Dog के लिए, सबको। Mustard was as brave as a tiger in a rage. तो सभी का बखान, झूठा बखान का वर्णन इस पार्ट में। Mustard would claim that he is as brave as tiger. Simile का प्रयोग है, ऐसा टाइगर जो रेज में हो, गुस्सैल टाइगर के तरह मैं हूँ। कौन क्लेम करता था? डॉग, मस्टर्ड। बट कस्टर्ड क्राइड फॉर अ नाइस सेफ केज, और बेचारा कस्टर्ड जो है, ही वुड सिंपली आस्क एंड रिक्वेस्ट, क्राइंग टू हिज मिस्ट्रेस फॉर अ नाइस सेफ केज, कि मैडम मुझे इन लोगों के साथ नहीं रहना है, इनके डिंगे सुन सुन कर मेरे कान पक गए हैं, कृपया मुझे सेपरेट शेल्टर दे दीजिए, मैं वहाँ सुरक्षित रहना चाहता हूँ। कौन क्लेम करता था? ड्रैगन, कस्टर्ड। और इस बात पे लोग हंसता था कि ये सेपरेट शेल्टर चाहिए इसको, इतना डरा हुआ है ये, वहाँ सुरक्षित रहना चाहता है, ये भाव है। इंडा टिकल्ड हिम, शी टिकल्ड हिम अनमर्सीफुल, टिकल्ड मीन्स टीज्ड, चिढ़ाना, सताना। बेलिंडा टिकल्ड हिम, शी टिकल्ड हिम अनमर्सीफुल,
ink, blink and mustard, they rudely called him Percival. So Belinda tickled karti thi. Tickle means teased. So Belinda always teased poor Custard in unmerciful manner. Unmerciful means cruelty. बहुत बुरे ढंग से चलाती थी. Ink, blink and mustard, they rudely called him Percival. कि तुम Percival हो. अब Percival को समझना है. Percival एक कैरेक्टर है जो एक नाइट था, KNIGHT. वो बहादुर था लेकिन एक बार भाग गया था. तो Percival का मीनिंग लिख लीजिए आप लोग. A character in old romances known for his childish habits. Percival का एक और डिस्क्रिप्शन मैंने दिया आपको. एक वॉरियर था वो, और वो युद्ध से एक बार भाग गया था. उसको सब कायर का के पुकारता था. Percival एक कायरता का सिंबल हो गया था. Custard, ink, blink and mustard would rudely call him Percival. किसको बुलाता था Percival? Custard the dragon को. They meant to say that Custard like Percival, you are like Percival, or grown up in age, was yet childish in habit. क्या मतलब था? तुम तो grown up हो गए हो, लेकिन देखो तुम बच्चे की तरह हरकत करते हो. इसको कहता था ये लोग rudely. इसको क्या करता था? चिढ़ाता था, teased करता था, including Belinda also. They all sat laughing in the little red wagon. और सब वैगन में जो पार्क था सामने बैठ जाता था सभी जानवर, और इसका मजाक उड़ाता था. इस पे सभी हंसते थे. किस पे हंसते थे? कस्टर्ड पे. एंड द रियलियो ट्रियलियो कॉवर्डली ड्रैगन. सभी लोग उसको सचमुच, रियलियो ट्रियलियो अगेन पोएटिक लाइसेंस का इस्तेमाल पोएट ऑगडन नैश ने किया है, रियल ट्रू रूप में इसको सब कॉवर्ड ही मानते थे ड्रैगन को. Belinda giggled till she shook the house and Blink said wee, which is giggling for a mouse. So Belinda giggle karti thi. What is meaning of giggle? Giggle means laughed in a silly manner. Murkhon ki bhati hasna. So Belinda jo hai dragon ko dekh kar giggling karti thi, hasti thi murkhon ki tarah in a silly manner till she shook the house. Belinda का हैबिट था जोर जोर से ठहाका मार कर मूर्खों की तरह हंसना बेवजह, और इतनी जोर से हंसती थी मानो पूरा घर जो है थरथरा जाएगा, कांप जाएगा, हिल जाएगा. एंड Blink said weak, और Blink आवाज निकालता था. कौन है Blink? माउस. weak का साउंड निकालता था. साउंड वर्ड है ये, माउस का साउंड वर्ड. Which is a giggling for a mouse, मैंने लिखा हुआ है बगल में. ये माउस के हंसने का साउंड वर्ड है weak. किस पे हंसता था ये भी? Custard the dragon पर. Ink and mustard rudely asked his age when Custard cried for a nice safe cage. So poor Custard only cried for nice safe cage. The mouse Blink also giggled in his own way on poor Custard. And बेचारा Custard जो है रोते हुए निवेदन करता था, प्लीज मैम गिव मी अ सेफ केज, आई वॉन्ट टू लिव ए सेपरेट, आई वॉन्ट टू लिव एंड हैव अ शेल्टर सेपरेटली फ्रॉम दीज पीपल. इंक एंड मस्टर्ड रूडली आस्क्ड हिज एज. बड़ा ही क्रूरता से मजाक करते हुए इसका एज पूछता था. ए तुम्हारा एज कितना है जी? एज तो अच्छा खासा था उसका. ये एज पूछना क्या था? मजाक उड़ाना. किसी हम 80 ईयर्स वाले को कहें तुम्हारा एज कितना है, बोल बोल एज कितना है, यानी कि तुम 80 साल का हो और 5 वर्ष 6 वर्ष के बच्चा का काम करते हो. Ink and mustard rudely ask his age. Asking age is also part of humiliation. ये भी एक humiliation के प्रतीक है. कौन humiliate करता था? Ink and mustard. किसको humiliate करता था? Custard को. When Custard cried for a nice safe cage. So Custard बेचारा irritate हो जाता था. बड़ा ही humble down to earth हो करके मैडम से रिक्वेस्ट करता था, मैम प्लीज गिव मी अ सेपरेट शेल्टर अपार्ट फ्रॉम दीज पीपल, आई वॉन्ट टू लिव अलोन एंड सेफ. सो वी सीन दिस पार्ट दैट इंक एंड मस्टर्ड आस्क्ड हिम रूडली व्हाट हिज एज वाज. दैट मीन्स दे मेंट टू से दैट दाउ द ड्रैगन वाज क्वाइट ग्रोन अप, ही वाज बिहेविंग इन अ कॉवर्डली चाइल्डिश मैनर. यस, बड़े हो और बचपन की तरह बाल अवस्था की तरह बर्ताव करते हो. अब आएगा समय रियल पहचान का. एक मौका प्रकृति देती है किसी का परीक्षण हेतु, समाज में कौन व्यक्ति कैसा है. अब वो समय मौका आ गया परीक्षण का. प्रकृति ने परीक्षण करवाया और सबको एहसास दिलाया
Suddenly they heard a nasty sound and Mustard growled and they all looked around. So Belinda, Ink and Blink and Mustard suddenly heard an unpleasant sound. अचानक एक unpleasant sound का आवाज आया. Unpleasant sound means यहाँ कुछ डरावना आवाज आया. That was not expected. घर में कोई प्रवेश कर रहा है, प्रवेश निषेध है, छुप कर प्रवेश कर रहा है, खिड़की से खड़खड़ाहट की आवाज आया. On hearing the sound, Mustard growled and looked all around. Mustard पहले अलर्ट हो गया और चारों तरफ घूरने लगा कि कहां से आवाज आ रही है, खतरे वाली आवाज. म्याउच cried Ink and oh cried Belinda. So Ink कौन था? Kitten अपना म्याउच का आवाज निकाली और Ink जो है वो भी cry किया. Oh cried Belinda और Belinda भी चिल्लाई. For there was a parrot climbing in the window. या फिर poetic license का इस्तेमाल है. Window शब्द के लिए window प्रयोग किया है. कौन? Poet. किससे मिलाने के लिए? Rhythm. Belinda से. So here the word came pirate, which means robber, लुटेरा, समुद्री लुटेरा. तो क्या सीन यहाँ पे है? Belinda also cried out because they had seen a robber climbing in through the window. Poetic license यानी through the window. देखी pirate जो है एक लुटेरा enter कर रहा है. Pistol in his left hand, pistol in his right, and he held in his teeth a cutlass bright. His beard was black, one leg was wood. It was clear that the pirate meant no good. So here the appearance of the pirate has been described. ये भी exam में आ सकता है. Careful रहना है. He was holding a little sword. Cutlass means little sword. एक तलवार. कहाँ hold किए हुए था? Between his teeth. His beard was black and his one leg was made of wood. उसका beard बिल्कुल black था और एक पैर सा लंगड़ा था. वो artificial leg लगाया हुआ था. हो सकता है कहीं लूटने गया होगा, किसी का शिकार हो गया होगा. एक पैर खो दिया था वो. It was clear that the pirate didn't mean anything good. It was clear from his intention that he had entered the house through the window. His intention was not pious. Uska intention pavitra nahi tha. Uska intention bad tha. Lootne ka purpose tha. Marne ka purpose tha. He had come there with some wicked purpose. Aur wo wicked purpose ho sakta hai lootna. Lootne mein vyavdhan aaye to maar bhi dena. Lutera aisa karta hai. Belinda paled and she cried, "Help! Help!" But Mustard fled with a terrified yelp. So pale means become yellowish because of fear. Peela pad jana chehra bhay se. So Belinda got very frightened. Her whole body became yellowish out of fear. And she cried for help. Help! Help! Bachao! Bachao! Doro! Doro! But Mustard fled with a terrified yelp. And Mustard, who was Mustard? Dog. He gave a cry of fear and ran away. जो अब तक बखान अपने बहादुरी कर रहा था, सब फटाफट छिपने की तैयारी करना शुरू कर दिया. Ink trickled down to the bottom of the household. Trickled means went slowly. धीरे धीरे. Ink quietly slipped down under the household goods. Ink is for kitten. She trickled down. धीरे धीरे ससर गई वो. Bottom of the household. घर के तहखाने में जाके छिप गई बिल्ली. And little mouse blink strategically mouse hole. और little mouse पीछे कैसे रहता blink साहब? वो एक strategy के तहत, एक plan के तहत, एक बुद्धि के तहत वो बिल्कुल अपने होल में प्रवेश कर गया. mouse strategically means with a specific purpose. क्या purpose था? छिपना, बचना, प्राण रक्षा करना, खतरा से भागना. अपने चूहे के बिल में चला गया वो. बट अब रियल हीरो का आगमन होगा. दैट मेक्स इट बैलेड, दैट मेक्स इट पैरोडी, टेल ऑफ हीरोइक टेल. तो टेल ऑफ कस्टर्ड और द ड्रैगन इज ऑल्सो अ पैरोडी. दैट मीन्स डिस्क्रिप्शन ऑफ अ हीरोइक टेल. किसका हीरोइक टेल? कस्टर्ड द ड्रैगन का, जिसको लोग कमजोर दब्बू समझते थे.